अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हैं आप? उम्मीद है आप ठीक होंगे। अच्छा, ये मेरे पास एक बूफ़र आया जी ठीक होने के लिए। एक्सपोर्ट बूफ़र है, ठीक हो गया। तो मसला इसमें ये है कि इसका बूफ़र काम नहीं करता। लेफ़्ट राइट स्पीकर जो है वो बोलते हैं, कस्टमर ने जैसे मुझे बताया है। तो मैं अभी इसको चेक करता हूँ, चेक करके फिर आपको इंशाल्लाह इसके बारे में बताते हैं। इन शॉर्ट जो मैंने चेक किया है वो यानी जो समझ आई है वो यही है कि इसका आईसी है जो बूफ़र का वो बेसिकली उड़ गया है। तो बाकी मैं इंशाल्लाह चेक करके आपको बताता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, मैं तारे लगा के वापस आता हूँ, फिर आपको चेक कराता हूँ। कनेक्शन किया अभी, मैं आपको प्ले करूँ। देता है करम उनका शब और रोज देना से। स्पीकर इसका चल रहा है लेकिन बूफर से आप देख रहे हैं हमिंग आ रही है। स्पीकर बोल रहा है लेकिन बूफर से आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है, बेस नहीं आ रही। तो अभी इसका मैं खोलता हूँ, आईसी चेंज करता हूँ, फिर आपको चेक कराता हूँ इंशाल्लाह ये ओके। अच्छा जी, ये मैंने खोल लिया इसका, ठीक हो गया। खोलने के बाद जो देखें तो ये पहले भी रिपेयर हुआ हुआ है, बड़ा ही रफली रिपेयर है, बहरहाल रिपेयर हुआ हुआ है, ठीक हो गया। ये इसका आईसी है, ये इसकी तार है, ठीक है, जो बूफर को जा रही है ना, इसके हिसाब से जो ट्रेसिंग की जाए तो इसका आईसी ये बनता है। वो आप ऊपर देखें ना तो समझ आ जाती है, ठीक है। मैं इसको बाहर निकाल के फिर आपके पास आता हूँ। तो मैंने आईसी निकाल लिया है, ठीक है जी। TDA 20-30 अक्सर एम्पलीफायर में यही होते हैं, 20-30 20-50 दोनों में जो भी लग जाए, ठीक हो गया। फिर मैं भी लगा के आपको बताता हूँ। आईसी मैंने चेंज कर दिया, ठीक हो गया जी, ये लगा दिया, ठीक है। लेकिन ये आईसी मैंने भी चेंज किया, बाकी भी चेंज हुए हैं। हाथ में परफेक्शन होनी चाहिए। बेसिकली क्या होता है, काविया ओवर हीट होने की वजह से जो है ना अक्सर ये प्रिंट डैमेज हो जाते हैं। नज़र आ रहा है ना आपको, प्रिंट डैमेज हुआ हुआ है। तो कोशिश किया करें दोस्तों, जो काम करते हैं ना, जो प्रोफेशनल इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड है, काविये को जो है वो थोड़ा कम हीट किया करें। उसके लिए मैंने एक टिप दी है अपने यूट्यूब चैनल पर, ठीक है, मैं लिंक कॉपी कर दूँगा कि आप काविये को कैसे आप अपने जो है वो उसकी हीट कंट्रोल कर सकते हैं, ताकि आपकी बिट भी ख़राब ना हो, काविया भी लॉन्ग लाइफ चले और आपका काम भी है वो अच्छा हो, ठीक है। वो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, इंशाल्लाह मैं लिंक दे दूंगा साथ। ये देखें मैंने चेंज कर दिया। अभी आपको मैं ऑन करके इसको चेक करवाता हूँ, इसको वापस लगाता हूँ, फिर से ऑन करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, चेक कराता हूँ। जज़ाक दोस्तों, ये मैंने कहा चेक करा दूँ, ओके हो गया। तो मैं अभी इसको प्ले करके आपको चेक कराता हूँ, 1 मिनट आगे। Some love and desire, it's helping to cover me. There's never a guarantee that loving is so easy. Some may define it, the sugar and brownies, but you're just a star. ठीक हो गया जी। तो ये जनाब बूफर ओके हो गया। मैंने कहा चलें दोस्तों के साथ जो है वीडियो शेयर करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह इस तरह की वीडियोस जो है वो मैं लाता रहता हूँ। तो लाइक कर दिया करें, वीडियो को हौसला अफजाई होती है ताकि बंदा ऐसी वीडियो जो है वो बनाता रहे आपके लिए। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह हाफ़िज़।